नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल किंजल स्टडी पॉइंट में। आज हम सामान्य विज्ञान पर आधारित प्रश्न और उत्तर को डिस्कस करेंगे, जो हमारे रेलवे, एसएससी और अदर जो भी एग्जाम है डिफेंस वगैरह के लिए अच्छे साबित होंगे। तो हम ज़्यादा टाइम ख़राब किए बिना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन इस प्रकार है। एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन में बहने वाला पानी टरबाइन घुमा सकता है क्योंकि इसमें निहित है। तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी गतिज ऊर्जा। यानी बहता हुआ पानी के अंदर गतिज ऊर्जा होती है, जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन में बहने वाले टरबाइन को घुमा सकता है और हम विद्युत ऊर्जा पैदा कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थितिज ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी PE/mgh। तो इसका फॉर्मूला होता है PE बराबर, यानी पोटेंशियल एनर्जी, PE बराबर mgh। तो इस प्रकार इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी निम्नलिखित में से किस में गतिज ऊर्जा नहीं होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उठा हुआ तड़ा। तो उठे हुए तड़ों में जैसे हम ऊंचाई पर जाएंगे, जैसे जैसे ऊंचाई पर जाएंगे स्थितिज ऊर्जा बढ़ती जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश ऊर्जा में दो प्रकार की ऊर्जा होती है, यानी कौन सी ऊर्जा में दो प्रकार की ऊर्जा होती है? तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी यांत्रिक ऊर्जा। यांत्रिक ऊर्जा में दो प्रकार की होती है, एक तो स्थितिज ऊर्जा और एक गतिज ऊर्जा। यानी स्थितिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज, दो प्रकार की ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ से गिर रहे किसी पिंड में होती है? तो इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर, यानी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। कोई वस्तु पहाड़ से गिराएंगे तो उसमें स्थितिज और गति ऊर्जा होगी, जिस नीचे आएगी स्थितिज ऊर्जा कम होती जाएगी और गतिज ऊर्जा बढ़ती जाएगी। तो हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर बी, यानी स्थितिज ऊर्जा का बहता हुआ जल उदाहरण नहीं है, ये गतिज ऊर्जा का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो इसका हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर बी, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। यानी यांत्रिक ऊर्जा में गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसकी संभावित स्थितिज ऊर्जा किस में परिवर्तित हो जाती है? तो इसकी स्थितिज ऊर्जा हमेशा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिज ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 1/2 mv²। के ई बराबर 1/2 mv²। ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसी न तो बनाया जा सकता है और नहीं नष्ट किया जा सकता। तो दोस्तों ये सीधा सीधा ऊर्जा संरक्षण का नियम है। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ऊर्जा को न तो बनाया जा सकता है और नहीं नष्ट किया जा सकता है। ये ऊर्जा संरक्षण का यानी ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, और इसे ऊर्जा संरक्षण का नियम भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा और डैश का संयोजन है, यानी यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का संयोजन होता है। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी स्थितिज ऊर्जा। तो यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का संयोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित उल्लेखनीय गतिविधियों में से किस स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित किया गया है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पेंडुलम का जोड़ना। यानी पेंडुलम स्थितिज अवस्था में होती है, जैसे हम धक्का देंगे उसको तो गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी जल विद्युत ग्रह में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होने वाली ऊर्जा कौन सी होती है? यानी जल ग्रह में, यानी गतिज ऊर्जा, इस ऊर्जा में परिवर्तित होने वाली ऊर्जा होती है, यानी गतिज ऊर्जा से हम विद्युत पैदा कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिशील वस्तु की गतिज ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? तो इस का ऑप्शन नंबर है द्रव्यमान और वेग पर। तो ये किस प्रकार है? इसका आंसर होगा के ई बराबर 1/2 mv², यानी m द्रव्यमान हो गया, v वेग हो गया। तो इस प्रकार हम इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुरूप वस्तु की गतिज ऊर्जा की वृद्धि होती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी गति के अनुरूप गतिज ऊर्जा के अंदर वृद्धि होगी, यानी गति बढ़ेगी तो उसकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संपीड़ित स्प्रिंग में
कौन सी ऊर्जा होती है? तो इसका हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर ए यानी स्तरित ऊर्जा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है जो आपके हर एग्जाम में रिपीटेड होते हैं, तो इनको अच्छे से याद कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है? तो इसका हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर ए यानी किलोवाट घंटा यानी KWH, यानी इसका आंसर होगा KWH। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा सदैव धनात्मक होती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी गतिज ऊर्जा हमेशा धनात्मक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से प्राप्त कर सकती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी गतिज ऊर्जा। एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से गतिज ऊर्जा प्राप्त करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांध में संग्रहित पानी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए स्तरित ऊर्जा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी ऊर्जा किसी वस्तु की ऊंचाई के साथ बदलती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी स्थिर ऊर्जा। यानी जैसे जैसे हम किसी वस्तु की ऊंचाई बढ़ाएंगे, जैसे जैसे हम किसी वस्तु की ऊंचाई बढ़ाएंगे तो उसकी स्थिर ऊर्जा बढ़ती जाएगी, और जैसे हम ऊंचाई कम करेंगे उसकी स्थिर ऊर्जा घटती जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु की स्थिर ऊर्जा में किसकी के साथ वृद्धि होती है? तो हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर बी यानी ऊंचाई के साथ वृद्धि होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक संपीड़ित स्प्रिंग में को छोड़ा जाता है तो यह अपनी स्थिर ऊर्जा को किस में परिवर्तित कर लेता है? तो हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर डी यानी गतिज ऊर्जा में। एक वस्तु की स्थिर ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के कणों की गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है? डैश के कणों की गतिज ऊर्जा यानी किसके कणों की गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है? तो इसका हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर डी यानी गैस में। तो यानी गैस के कणों की गतिज ऊर्जा हमेशा अधिकतम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि इनमें अधिक विसरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, जब आप एक रबड़ बैंड खींचते हैं तो हस्तांतरित ऊर्जा किस रूप में संग्रहित होती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी स्थिर ऊर्जा। यानी किसी स्थिति के कारण जो ऊर्जा पैदा होती है उसको स्थिर ऊर्जा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य करने की समक्ष वस्तु में होती है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी ऊर्जा। किसी करने की क्षमता में उसके अंदर ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा का वह रूप कौन सा है जो एक साइकिल को चलाते समय उत्पन्न नहीं होती? तो इसका हमारा सही आंसर का ऑप्शन नंबर ए यानी रासायनिक ऊर्जा। रासायनिक ऊर्जा बैटरियों में होती है। नेक्स्ट है, ओके दोस्तों, आज यही काफ़ी, और आपको अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि सभी को इसका प्रॉफिट हो सके। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।